मॉर्निंग स्टूडेंट, दिस इज़ द क्लास 9 सब्जेक्ट सोशल साइंस एंड दिस इज चैप्टर 2 एंड द टॉपिक इज पीपल एज रिसोर्स एंड दिस इज द समरी लेक्चर एंड टूडे वी विल रिकैप्चुलेट ऑल इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर. सो लेट्स स्टार्ट एंड टूडे वी विल डिस्कस सम टॉपिक. फर्स्ट टॉपिक इज ह्यूमन कैपिटल, सेकेंड इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, नेक्स्ट इकोनॉमिक सेक्टर, नेक्स्ट इम्पॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन, इम्पॉर्टेंस ऑफ हेल्थ, अनएम्प्लॉयमेंट, टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट एंड लास्ट इज एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी इन इंडियन इकॉनमी. स्टूडेंट, दिस चैप्टर इज बेस्ड ऑन ह्यूमन कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर ऑफ सोशल डेवलपमेंट. सो लेट्स स्टार्ट. And the first is human capital. You know, in Indian economy, we have 4 factor of production. And the first and the factor of production such as land, labor, human capital and physical capital. And the human capital is the stock of skills and abilities and human capital. And the when people of the country are skilled and educated, only then they are able to increase the production power of the country. And the student population, when population means working population, it includes people from 15 to 59 years. And then we provide education, medical facility and training. Then working population can convert in human capital, and investment in human capital of education and medical care can give high returns in the futures. So human capital is the most important factor of human capital formation, and a better trained and more educated person can earn more because of higher productivity. And human capital is the superior factor of other resources, because human capital is the active factor of the production. Next, economic activities. Economy activity are those activity which are done for monetary gains, means for money value, or to satisfy his and her wants. It includes such as teaching, doctor, shopkeeping, engineer, means those activities which are done for earning money and earning profit. And with the help of income, we can satisfy our needs. So it includes teaching, doctor, shopkeeping and engineer. And economy activity leads to an increase in the personal income as well as the national income. And increase in economy activity, it means the economy is progressing. Okay, and economy activity contribute to the flow of goods and service in an economy. In an economy activity, we can produce goods and services for monetary gains and for earning income. Non-economy activity do not increase the contribution to the flow of goods and service and do not add in national income, means in this non-economy activity do not produce any goods and services and do not add in national income. It's totally based on social welfare and not transaction of money, goods and money, such as charity, donation and provide foods and education to the poor children's. Okay, so it is called non-economy activity. And next, sector of Indian economy. Student, we have 3 sector of Indian economy, and first is primary sector, it is also called agriculture sector. And it includes all those persons connected with agriculture, and it includes extraction and production of natural resources. So it is called agriculture sector, and it includes agriculture, forestry, fishing, pisciculture, mining, horticulture and viticulture.
Secondary sector includes industries. It includes industry, and so it is called manufacturing industry. And in this industry is where raw material converted into finished goods with the help of machinery and labors. Examples such as baking of bread means production of bread from wheat, and the weaving of clothes, and a production of car from steel, and a production of a book from paper. So it is called secondary sector. Next, tertiary sector. It is called service sector because it provides us different services such as trade, transport, communication, banking, education, health, and insurance. Student, human capital में स्किल्स और एबिलिटीज़ होती हैं, जिसकी वजह से वो क्या है, कंट्री की जो इकोनॉमीज़ को भी एनहांस करता है. और जो उसके बाद जो हमारे ह्यूमन कैपिटल को अगर हम वर्किंग पॉपुलेशन को अगर एजुकेशन ट्रेनिंग और हम उनको मेडिकल केयर प्रोवाइड की जाती है, तो जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो क्या होती है, ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट हो जाती है. उसके बाद है इकोनॉमी एक्टिविटी जो हम पैसा अर्न करने के लिए करते हैं, जैसे डॉक्टर है, टीचिंग है, शॉपकीपिंग है, एक्सेट्रा. और उनका मेन पर्पज़ होता है इनकम को ज़्यादा करना, प्रॉफिट अर्न करना. उसमें पैसों का क्या होता है, ट्रांजेक्शन किया जाता है. लेकिन नॉन इकोनॉमी एक्टिविटी जिसमें मेन फोकस होता है उनका सोशल वेलफेयर, जिसमें कोई भी पैसे का ट्रांजेक्शन नहीं होता, और उसमें सोशल वेलफेयर कहते हैं जैसे कि चैरिटी, डोनेशन. ओके, एंड जो उसके बाद हमारी थ्री सेक्टर्स हैं इंडियन इकोनॉमी में. प्राइमरी सेक्टर जो एग्रीकल्चर बेस्ड है, जिसमें जो भी रॉ मटेरियल मिलता है वो हमें एग्रीकल्चर से मिलता है. उसके बाद सेकेंडरी सेक्टर, उसमें क्या होता है, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया जाता है विद द हेल्प ऑफ मशीनरी एंड लेबर. एंड सर टर्जरी सेक्टर को हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं, क्योंकि ये हमें बहुत सारे सर्विस प्रोवाइड करता है, जैसे ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, बैंकिंग, एक्सेट्रा. एंड नेक्स्ट इज types of economic activity, and it's include market activity when some production and services are provided to be sold in the market. It consider production of goods and service including government services for income, means financial transaction take place in the market activity such as, and it includes production of goods and services and including government services and work done for earning money. Example, a worker working in a factory and a teacher teaching in a school, and its main aim to earn more income. Non-market activity, when some production and services are produced for self-consumption. And example, if a farmer produces grains to satisfy his family needs, and it's include only processing and consumption of the goods. Example, subsistence farming means a farmer produces grain to satisfy his family needs, and a doctor treating his own child. So it is called non-market activity. Student, इकोनॉमी एक्टिविटी के भी टू पार्ट्स हैं, मार्केट एक्टिविटी एंड नॉन मार्केट एक्टिविटी. मार्केट एक्टिविटी के अंदर भी क्या होता है, पैसा अर्न किया जाता है, उसमें जो भी हम प्रोडक्शन करते हैं वो हमें मार्केट में सेल करके आते हैं और फिर वहाँ से प्रॉफिट अर्न करते हैं. और नॉन मार्केट एक्टिविटी होती है, उसमें हम प्रोडक्शन तो करते हैं लेकिन वो प्रोडक्शन हम केवल सेल्फ कंजप्शन के लिए करते हैं. उस प्रोडक्शन को हम मार्केट में सेल नहीं करते, कोई भी प्रॉफिट अर्न नहीं करते, केवल हम अपनी फैमिली की नीड्स को फुलफिल करने के लिए हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, उसको बोलते हैं नॉन मार्केट एक्टिविटी. And next, works performed by men and women, and men are paid for their work, valued and add in national income. And student, women's work are not recognized because they are unskilled, no job security, and low income, absence of basic facility. Student, there is a discrimination on the basis of their gender, and due to historical and cultural reason, there is a discrimination between men and women, and men are paid for their work and valued. Men work have valued, and men income add in national income.
but women's work are not recognized, not valued, because most of the women workers and they and lacking of some basic training and skills, so they paid low wages, and because they are unskilled, no job security, and the they get low income, and the absence of basic facilities such as maternity leave and child care facilities. So women's work are not recognized by the society. मैन और वुमेंस के वर्क में बहुत ज़्यादा डिफरेंस किया जाता है, क्योंकि मैन जो काम करता है उसको नेशनल इनकम में उनमें ऐड किया जाता है और उनको ज़्यादा भी पैसे उनको पे किए जाते हैं, वैल्यू भी होती है. लेकिन जो वुमेंस हैं, अभी तक जो हमारी कंडीशन अभी भी जो है, वुमेंस के काम को अभी भी इतना रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता, क्योंकि जो मोस्टली जो वुमेन है वो अनएजुकेटेड है. अभी भी लिटरेसी रेट क्या है, काफ़ी कम है वुमेंस का. तो इसी वजह से, और जो वुमेंस की है उनको जॉब सिक्योरिटी नहीं होती, उनके पास बेसिक फैसिलिटी नहीं होती, जैसे कि मैटरनिटी लीव, चाइल्ड केयर फैसिलिटी. तो इसी वजह से जो वुमेंस के जो काम है उनको क्या है, उनकी जो परफॉर्मेंस है वो क्या होती है, काफ़ी पीछे रहती है. और जो मैन है वो क्या होते हैं, उनके काम को ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड की जाती है. नेक्स्ट, एजुकेशन. स्टूडेंट, क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन डिपेंड्स ऑन एजुकेशन, एंड एन एजुकेटेड पर्सन educated person has some skill and ability and earn high income. And an educated person can easily understand the problem and challenges of a country, and his growth will decide the growth rate of the country. So student, the quality of population ultimately decides the growth and progress rate of a country. So education and health are the most important factor of social and economic development, because education, it is the process of learning, and education open new horizon means it helps in increasing the mental level of the people, it increases the mental ability of the people, and it develops human personality, it provide new hopes, and it develops value of life, and it contribute in the growth of society, and because education help in the development of science and technology. It enhances the national income, it enhances culture richness, and increases the efficiency of governance, because educated person can elect their representative and they follow the rule and regulation, and they can check the work of government. So education increase the efficiency of governance, and an educated person protect their culture, and they enhance the moral value of the society. So education is the most important factor of human capital formation. And next, Sarv Shiksha Abhiyan. Student, government has launched many schemes, and one scheme is Sarv Shiksha Abhiyan, and government has launched such Navodaya Vidyalaya school, ROE school in each district to provide quality based education. And Sarv Shiksha Abhiyan, it was started in 2001, and its main aim to providing elementary education to all children in the age group of 6 to 14 years by 2010. And education provides by Sarv Shiksha Abhiyan is based on quality, and it is a time bound initiative of the central government and the partnership of state and local government and the community government. And the bridge courses and back to school camp have been initiated to increase the enrollment in elementary education. Student, to provide education, quality based education, government provides some vocational courses and bridge courses and evening classes also to provide quality based education. And main motive to increase the attendance and increase the enrollment in elementary education. And main aim to provide basic education to all children. So they launch many schemes. And student, Sarv Shiksha Abhiyan 2001 में किया था, और उनका main motive यही था कि सभी बच्चों को 2010 तक
10 तक सभी बच्चों को बेसिक एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके। और इसमें क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट और लोकल गवर्नमेंट के साथ मिलकर प्रोग्राम स्टार्ट किया था। और ये वाला जो इसमें लिए बच्चों के लिए बहुत सारे वोकेशनल कोर्स जैसे कंप्यूटर टेक्निकल और में बहुत सारे कोर्स उनके किए गए स्टार्ट किए गए ताकि बच्चों को क्या है उनकी एजुकेशन के साथ उनको स्किल बेस्ड एजुकेशन प्रोवाइड किया जा सके। एंड नेक्स्ट स्कीम इज मिड डे मील स्कीम। एंड स्टूडेंट मिड डे मील स्कीम इट इज़ अ स्कूल मील प्रोग्राम एंड स्टूडेंट ऑफ द इट स्कीम वॉज स्टार्टेड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। एंड मिड डे मील स्कीम इज़ टू प्रोवाइड न्यूट्रिशन फूड टू द स्टूडेंट ड्यूरिंग द डे। एंड मिड डे मील स्कीम हैज़ बीन इम्प्लीमेंटेड टू इंक्रीज अटेंडेंस एंड रिटेंशन ऑफ चिल्ड्रेन एंड इम्प्रूव देयर न्यूट्रिशन स्टेटस एंड इट वॉज लॉन्च इन 1995। मिड डे मील स्कीम 1995 में स्टार्ट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। इनका मेन मोटिव था जो स्टूडेंट्स पुअर हैं जिनको एजुकेशन नहीं दी जाती वो क्या है, उनको उनकी जो कंडीशन बहुत ज़्यादा पुअर होती है तो उनका मेन मोटिव था कि बच्चों को खाने के साथ उनको एजुकेशन प्रोवाइड किया जा सके। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को क्या है, और मिड डे मील स्कीम है ये मोस्टली ये इट इज़ अवेलेबल इन गवर्नमेंट एंड गवर्नमेंट एडेड स्कूल। और बच्चों का न्यूट्रिशन को इम्प्रूव करने के लिए और उनको क्या एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए मिड डे मील स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा स्टार्ट की गई थी 1995। हेल्थ इज आल्सो इम्पॉर्टेंट फैक्टर ऑफ ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन बिकॉज द हेल्थ ऑफ ए पर्सन हेल्प हिम टू रियलाइज हिज एंड हर पोटेंशियल एंड द एबिलिटी टू फाइट इलनेस। एंड गुड हेल्थ increases the efficiency of a worker and it improves the quality of life. And good health increases the learning capacity of a worker. A healthy person makes greater contribution to the society. And good health help a person to earn more and to be regular in his work. Student, एजुकेशन हेल्थ का बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल होता है हमारा। और हमारी जो कंट्री की जो लिटरेसी रेट है वो है 74.1 है और जो हरियाणा की है वो 69.1 है। हाईएस्ट लिटरेट स्टेट हाई लिटरेसी स्टेट वो है केरला एंड लिस्ट लिटरेसी स्टेट वो है बिहार। और हरियाणा में हाईएस्ट लिटरेट डिस्ट्रिक्ट गुरुग्राम एंड लिस्ट लिटरेट स्टेट इज मेवात। सो गवर्नमेंट को हेल्थ और एजुकेशन को एनहांस करने के लिए पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि हेल्थ और एजुकेशन में पैसा इन्वेस्ट करने से हमें फ्यूचर में बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलता है और इसकी वजह से हमारी जीडीपी भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ करती है और इकोनॉमी हमारी बहुत ज़्यादा बूस्ट करती है। सो द क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन डिपेंड्स ऑन एजुकेशन एंड हेल्थ। अनएम्प्लॉयमेंट नेक्स्ट इज अनएम्प्लॉयमेंट। स्टूडेंट व्हेन पीपल हु आर विलिंग टू वर्क एट द अवेलेबल वेजेस but cannot find jobs. It means when people are educated and are willing to do work but they cannot find a job at present market wages. So student, people who are under the age of 15 to 59 years and educated and are interested in doing job but unfortunately could not get job, so these people are called unemployed. And if people below 15 years and above 59 years do not have a job, they cannot be called unemployed. Okay, so it is the condition of unemployment. Nature on unemployment in India, we have two types of unemployment, rural areas and urban area. And rural areas, it have two types, seasonal unemployment and disguised unemployment, and urban areas it is called educated unemployment. And first is seasonal unemployment. It happens when people are not able to find jobs during some months of the year, and it is mostly found in agro-based industries. It is found both in rural as well as urban areas. Students, it happens when people are not able to find job during some months of the year, and people dependent on agriculture
एग्रीकल्चर एंड दे आर सर्टन बिजी सीजन व्हेन सोविंग हार्वेस्टिंग वीडिंग एंड थ्रेसिंग एंड सम मंथ्स ऑफ द ईयर डू नॉट प्रोवाइड मच वर्क टू द पीपल एंड सर्टन इंडस्ट्रीज एंड ट्रेडर आल्सो एंगेज वर्कर फॉर ए पर्टिकुलर सीजन व्हेन द सीजन एंड्स द वर्कर आर अनएम्प्लॉयमेंट सच एज शुगर इंडस्ट्री बिकॉज शुगर इंडस्ट्री इज बेस्ड ऑन agriculture and it is found in rural as well as urban areas. Next, disguised unemployment. Student, it is a type of unemployment under which people appears to be employed but actually they are not employed, and it is mostly found in agriculture sector and it is mainly found in rural areas. Student, it's happen among family members who are all engaged in agriculture activity and this and the work in the agriculture work may require the service of 5 people but engages 8 people means more people engaged in the work of agriculture. If these 3 people are removed, the work or productivity of the field would not be affected since the field require the service of only 5 people, the extra 3 people are disguised unemployed. And it is mostly found in agriculture sector and it is found in rural areas. Student, seasonal अनएम्प्लॉयमेंट तो होता है, ज़्यादातर ये होता है हमारा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में, जब हमारा क्या होता है, जब खेती वगैरह काम ख़त्म हो जाता तो कुछ महीने के लिए उनके किसानों के पास या वर्कर के पास कोई भी काम करने को नहीं होता तो उस कंडीशन में बोलते हैं सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट. और दिस गाय ये एग्रीकल्चर सेक्टर में पाया जाता है क्योंकि एक ही फैमिली के मेम्बर सभी एग्रीकल्चर में लगे हुए होते हैं, लेकिन वहाँ एग्रीकल्चर में केवल रिक्वायरमेंट 5 लोगों के, लेकिन वहाँ पे 8 लोग काम कर रहे हैं. तो जब 3 लोगों को वहाँ से रिमूव कर दिया जाए या वहाँ से हटा भी दिया जाए तो प्रोडक्शन में ज़्यादा चेंज नहीं होता. तो जो 3 अगर वो 3 को हम क्या बोलेंगे, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयड, अगर उन 3 पर्सन को हम कहीं और काम पे लगा दें तो वहाँ से क्या होगी, उनको इनकम होगी. तो इसी वजह से जो हाँ है ये क्या है, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का पार्ट है और ये मोस्टली ये रूरल एरियाज में ही पाया जाता है. नेक्स्ट, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, इट इज मेनली फाउंड इन अर्बन एरियाज. मैनी यूथ विद मेट्रिकुलेशन ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आर नॉट एबल टू फाइंड ए जॉब. स्टूडेंट, इट इज फाउंड इन अर्बन एरिया एंड मैनी यूथ हैव मेट्रिकुलेशन ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आर नॉट एबल टू फाइंड जॉब और कॉल्ड एजुकेटेड. स्टूडेंट, इन comparison to rural areas, people are more qualified, educated and have technical knowledge because in city there are school, colleges, university where students have so many options for proper guidance to choose their career according to their interest. But because sometimes there is a dearth of specialization, expertization and technical skill among the youth and they remain unemployed. And more interesting, student, a survey showed that unemployment of graduates and postgraduate increase faster than among matriculates and youth is filled with the feeling of hopelessness and depression. Education, जो शहर जो अर्बन एरिया है वहाँ शहरों में बहुत सारे बच्चे पढ़े लिखे होते हैं क्योंकि वहाँ पे जो एरिया है वहाँ पे उनको क्या स्कूल उनको प्रोवाइड किए जाते हैं, उनके हाउस उनके बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ होती हैं तो उनका बहुत सारी डिग्रीज़ वो क्या करते ले लेते हैं, लेकिन उनके अंदर क्या होती हैं, उनके अंदर स्किल की कमी होती है, स्पेशलाइजेशन की कमी होने की वजह से वो क्या अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं और ज़्यादा और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से उनकी जो कंडीशन है वो क्या है, काफ़ी पुअर हो जाती है और उनके अंदर क्या होता है, डिप्रेशन भी आ जाता है. तो इसको हम बोलते हैं एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट. एंड नेक्स्ट, प्रॉब्लम्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, इट्स लीड्स टू वेस्टेज ऑफ मैन पावर रिसोर्सेज, पीपल हु आर एन एसेट्स फॉर द इकॉनमी टू लाइबिलिटी. अनएम्प्लॉयड पर्सन कैन टर्न इन टू लाइबिलिटी एंड देर इज अ फीलिंग ऑफ होपलेसनेस. स्टूडेंट, अनएम्प्लॉयड अमंग द यूथ लीड्स टू वेस्टेज ऑफ मैन पावर रिसोर्सेज. स्टूडेंट, एजुकेटेड पीपल रिमेन अनएम्प्लॉयमेंट, देन दे बिकम आइडल एंड अपसेट एंड बिकम ए बर्डन फॉर देयर फैमिली एंड फॉर द फैमिली एंड फॉर द कंट्री ऑल्सो. And people do not have enough money to support their family and it tends to increase the economic overload.
एंड इनएबिलिटी ऑफ एजुकेटेड पीपल आर विलिंग टू वर्क टू फाइंड गेनफुल एम्प्लॉयमेंट ए ग्रेट सोशल वेस्ट एंड द डिपेंडेंस ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट ऑन द वर्किंग पॉपुलेशन इंक्रीजेज एंड अनएम्प्लॉयमेंट टेंड टू इंक्रीज इकोनॉमिक ओवरलोड अनएम्प्लॉयमेंट इफेक्ट द इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ द कंट्री इंक्रीज इन अनएम्प्लॉयमेंट इज ए सिंबल ऑफ डिप्रेस्ड इकोनॉमी एंड इट द पीपल इफ द पीपल ऑफ ए कंट्री कैन नॉट बी यूज ए रिसोर्स दे नेचुरली अपियर इज एज ए लाइबिलिटी ऑफ द इकोनॉमी एंड अनएम्प्लॉयड यूथ इज नॉट हेल्पफुल फॉर द प्रोडक्टिविटी और ग्रोथ फॉर द सोसाइटी सो स्टूडेंट अनएम्प्लॉयमेंट होने से बहुत ज़्यादा हमारी कंट्री में हमारी इकॉनमी को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और इससे क्या होती है तो डिपेंडेंसी रेशो बढ़ जाती है इकॉनमी में डिपेंडेंसी रेशो बढ़ने की वजह से इकॉनमी में ओवरलोड हो जाता है क्योंकि जब हमारे पास क्या है इनकम कम है और डिमांड ज़्यादा होती है तो क्या होती है कंडीशन बहुत ज़्यादा पुअर हो जाती है और एजुकेटेड पीपल हैं उनके अंदर क्या होती है स्किल्स की कमी होती हैं और कई बार क्या होता है उनको उनको जो इनकम है वो प्रॉपर नहीं मिल पाती जिसकी वजह से वो क्या है काफ़ी टाइम तक अनएम्प्लॉयमेंट रहते हैं जिसकी वजह से जो पैसा है वो भी क्या होता है वेस्ट हो जाता है और वो अपनी फैमिली को भी सपोर्ट नहीं कर पाते और इसकी वजह से उनके अंदर डिप्रेशन क्या डिप्रेशन आ जाता है वो एंगर आ जाता है और कई बार वो क्या होता है क्रिमिनल केस में भी क्या होता है इन्वॉल्व हो जाता है नेक्स्ट एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो इन थ्री सेक्टर मींस एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी इन थ्री सेक्टर फर्स्ट प्राइमरी सेक्टर एग्रीकल्चर सेक्टर इज द मोस्ट लेबर अब्सॉर्बिंग सेक्टर अबाउट 60% पॉपुलेशन इज ऑलरेडी वर्किंग इन द प्राइमरी सेक्टर बट इन रिसेंट ईयर देर हैज बीन ए डिक्लाइन इन द डिपेंडेंस ऑफ पॉपुलेशन एग्रीकल्चर स्टूडेंट इन आवर इंडिया 60% पॉपुलेशन इज वर्किंग इन द प्राइमरी सेक्टर एंड दे डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चर बट इन रिसेंट ईयर देयर हैज बीन डिक्लाइन इन द डिपेंडेंस ऑफ पॉपुलेशन ऑन एग्रीकल्चर बिकॉज दिस सेक्टर इज ऑलरेडी फेसिंग द प्रॉब्लम ऑफ डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बिकॉज द वर्क मे रिक्वायर द सर्विस ऑफ 5 पीपल बट एंगेज 8 पीपल एंड इफ 3 पीपल्स आर रिमूव द वर्क ऑफ एंड प्रोडक्टिविटी ऑफ द फील्ड वुड नॉट बी अफेक्टेड सो इट इज कॉल्ड डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट So, due to disguised unemployment, some people has moved to secondary or the tertiary sector. Secondary, this sector has the maximum capacity of to absorb surplus worker of the primary sector. Example, small scale industry because there is a much scope in this sector as new manufacturing units are being set up. Such as small scale industry, cottage industry, etc. So this sector, this there is a much scope in this sector as a, and this sector has the maximum capacity to absorb surplus worker of the primary sector. Tertiary sector, it provides services and various new services are now appearing like biotechnology, information technology. And media, etc. And the tertiary sector provides services. As a demand in the modern age, the demand of new services like biotechnology, information technology. And this sector also provide jobs to the new generation. So student, primary sector mein 60% se log jyada kya kaam karte hain, lekin abhi kya hai, kuch saalon se unme dependency ratio kya hogi, kam hogi hai, kyunki log secondary aur tertiary sector ki taraf move kar rahe hain, kyunki primary sector seasonal hai. और उसमें ज़्यादा इनकम भी नहीं होती इसकी वजह से सेकेंडरी टर्टियरी सेक्टर मूव कर रहे हैं और सेकेंडरी सेक्टर में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि हम सेकेंडरी सेक्टर के अकॉर्डिंग हम ज़्यादा से ज़्यादा नई इंडस्ट्री सेट करके या स्मॉल स्केल इंडस्ट्री सेट करके गवर्नमेंट के द्वारा लोन प्रोवाइड किया जा सकता है उसके द्वारा हम उसमें क्या ज़्यादा अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाती है और टर्टियरी सेक्टर में यही है आजकल नई डिमांड्स हैं जैसे बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मीडिया है जिसमें बहुत ज़्यादा क्या होती हैं लेबर्स की या वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होती हैं जिसकी वजह से सेकेंडरी टर्टियरी में बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी है और गवर्नमेंट को इनमें क्या करना चाहिए इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जा सके नेक्स्ट एंड द होमवर्क सोल्यूशन वट इज़ द डिफरेंस बिटवीन डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट एंड सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट And disguised unemployment, it is a type of unemployment under which people appear to be employed, but actually they are not employed.
एंड इट इज फाउंड इन एग्रीकल्चर सेक्टर एंड इट इज मेनली फाउंड इन रूरल एरियाज. सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, इट इज अ टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट अंडर विच वर्कर्स आर एम्प्लॉयड बट ओनली फॉर ए पर्टिकुलर सीजन. इट इज मोस्टली फाउंड इन एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री. इट इज फाउंड बोथ इन रूरल एज वेल एज अर्बन एरियाज. नेक्स्ट क्वेश्चन इज वाई इज एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट ए पेक्युलर प्रॉब्लम ऑफ इंडिया. आंसर, दिस इज मेनली फाउंड इन अर्बन एरियाज. मैनी यूथ विद मेट्रिकुलेशन ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्रीज आर नॉट एबल टू फाइंड ए जॉब एंड द अनएम्प्लॉयमेंट अमंग ग्रेजुएट्स एंड पोस्ट ग्रेजुएट हैज इंक्रीज फास्टर देन अमंग द मेट्रिकुलेट्स एंड ए सिचुएशन ऑफ एक्सेस मैन पावर इन सर्टन कैटेगरीज विद शॉर्टेज ऑफ मैन पावर इन अदर कैटेगरीज इज ऑब्जर्व. एंड नेक्स्ट, देर इज ए अनएम्प्लॉयमेंट अमंग टेक्निकल क्वालिफाइड पर्सन ऑन वन हैंड वाइल देर इज आर कैटेगरीज ऑफ टेक्निकल स्किल रिक्वायर्ड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ. सो इट इज ए पेक्युलर प्रॉब्लम ऑफ इंडिया. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, विच इज द मोस्ट लेबर अब्सॉर्बिंग सेगमेंट इन द सेकेंडरी सेक्टर. एंड द आंसर इज द मोस्ट लेबर अब्सॉर्बिंग सेगमेंट इन द सेकेंडरी सेक्टर इज small scale manufacturing. Means small scale manufacturing sector is the most labor absorbing segment. Okay student, and today your homework, solve assignment and test will conduct on 11th May Monday, and student you can get assignment from EdQuark site and you also get NCERT solution from EdQuark site. Thank you.